डॉक्टर अरविंद आयुर्वेदाचार्य। स्नोरिल खर्राटे, ये प्रॉब्लम अक्सर देखने को समाज में मिलती है, चाहे वो छोटे बच्चे हों, चाहे युवा हों और चाहे बुजुर्ग हों। छोटे बच्चों में इसका कारण टॉन्सिलाइटिस, एडोनॉइड या कभी कभी नजल कंजेशन भी देखने को मिलता है, जिसके कारण खर्राटे या स्नोरिल होती है। लेकिन बड़ों में, बुजुर्गों में उसका कारण मोटापा, डबल चिन हो जाना, अल्कोहल, इन कारणों से भी खर्राटे होते हैं। उसके लिए आपको कुछ प्राणायाम, योग करना होगा, जैसे अनुलोम विलोम, उज्जयी, भ्रामरी, भुजंगासन, और अपने खान पान में फैट फ्री डाइट लें, शुगर कम लें, मोटापे को कंट्रोल रखें, और साथ ही आप दालचीनी, लौंग, इलायची, तेजपत्ता, तुलसी, अदरक का काढ़ा सुबह पिएं। रात में सोते समय आप गर्म पानी के साथ शहद और हल्दी के पाउडर को मिला करके लें, और अड़ू तेल या गाय का घी नाक में डालें। साथ ही आप करवट लेकर के सोएं, सीधा ना सोएं, जिससे खर्राटे नहीं बजेंगे और आराम मिलेगा। धन्यवाद।